नाम मेरा शिवा वामन। और मैंने जुए में अपनी पैसा सिर्फ नहीं, अपनी इज्जत, चैन और फैमिली की प्यार और खुद पे भरोसा सब हार दिया। आज मैं बोल रहा हूं क्योंकि तुम हारो मत, क्योंकि ये एक कहानी नहीं, ये हम सबकी सच्चाई है जिसे आज आने दो। प्लीज सब्सक्राइब करो इस चैनल को और ज्यादा जानो प्लीज।